तो देखिए बिगट जादू 1050 एक मॉडल आया हुआ है। इसमें प्रॉब्लम देखिए क्या है। सबसे पहले करते हैं SMP ऑन। ठीक है, लॉन्ग बीप ऑफ हो चुका है। अभी देखते हैं, देखिए बैकअप आके हमिंग साउंड कर रहा है। ठीक है, हमिंग नॉइज आ रहा है तो मतलब गेट में कुछ प्रॉब्लम होगा। देखिए ओपन हो चुका है IC। तो देखिए इस तरफ होगा IC पहला पिन। तो देखिए सोल्डरिंग पूरा अच्छे तरीके से हो चुका है। दोनों तरफ देख लीजिए। ये है आपका 83202। ये IC में फॉल्ट था इसका। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।